नमस्कार पाठ की आवाज़ से आज जो है ये देखिए शिव शक्ति शनि मंदिर चकरौता रोड में है। आज 16 मई 2024 है। आज का जो समय महत्वपूर्ण है कि आज अमावस्या का दिन है और आज ही के दिन शनिवार पड़ा हुआ है। और ये देखिए श्रद्धालु लोग जो है आए हुए हैं और यहाँ पे जो प्रसाद के रूप में खीर और प्रसाद दिया जा रहा है। और देखिए ऐसा नहीं, सब पूरी व्यवस्था है और यह काफ़ी भीड़ है। आज ताका लगा हुआ भीड़ का, भक्तों का, भक्तगणों का। और ये आपको हम शनि देव के मंदिर के पास ले जा रहे हैं। और ये सबसे बड़ी बात है, यहाँ पे एक दुकान है, देखिए यहाँ पे ये जो दिए वगैरह है, जो सेवा है बिल्कुल ही निःशुल्क है। यहाँ पे चढ़ावा ये अपने श्रद्धानुसार दिया जाता है। ऐसा कुछ नहीं कि कोई डिमांड होती है। यहाँ आते हैं, यहाँ पे लोग अब देखिए ये आए हैं, ये दिया जलाएंगे, प्रसाद देंगे, लेकिन बिल्कुल कोई पैसा नहीं दिया जाता है। निःशुल्क सेवा है। और यहाँ पे ये शनिदेव की आज की ये जले हुए हैं और यहाँ पे शनिदेव बैठे हुए हैं। और कहते हैं कि आज के वैसे तो शनिवार को हर कोई आता है शनिवार के दिन दिया जलाने। और आज का जो समय अमावस्या का दिन है। और ये देखिए लोगों ने काफ़ी श्रद्धा से यहाँ पे सारी सेवा की है। और यहाँ मतलब कहते हैं कि आज के दिन जीवन में जो भी कुछ मांगा है बिन महंगाई मिला है। और आपको हम आगे ये देखिए मंदिर है, ये शिव जी का मंदिर है और यहाँ भगवान जी विराम कर रहे हैं। यहाँ पे भी एक मंदिर है, यहाँ पे दिखा रही है आपको हम अपने चैनल के माध्यम से। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट जरूर कीजिए। देखिए पंडित जी कितनी सेवा भाव लगे हुए हैं और अच्छे सब लगे हुए हैं। सेवा करना, साफ सफाई के साथ